बारिश के वक्त की दुआ। अल्लाहुम्मा सुक़ियन नाफ़िआ। या इलाही, ऐसा पानी बरसा जो नफा पहुंचाए। जब बारिश बरसना शुरू हो जाए तो ये दुआ पढ़िए, क्योंकि ज्यादा बारिश फसलों, मकानों और बिलखुसूस वो मकान जो कच्चे होते हैं इनके लिए नुकसान का बायस हो सकती है। लिहाजा जब बारिश हो रही हो तो अल्लाह ताला से होने वाली बारिश का नफा मांगे।